अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। अच्छा वीवर्स, ये आज HP का एक प्रिंटर है, HP 3005। इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसमें गेयर्स की आवाज़ आ रही है और पेज जो है वो स्टक हो जाता है प्रिंटर के अंदर। ये आपने आवाज़ सुनी होगी इसकी। एक तो ये आवाज़ आ रही है, दूसरा ये है कि जब प्रिंट आप देते हैं गेयर वो स्लिप होने की वजह से पेज बीच में हैंग हो जाता है या स्टक हो जाता है, पेपर जैम हो जाता है। जैसे ये प्रिंटर प्रॉपर काम नहीं कर रहा। अब हम आपको बताएंगे कि ये इसमें इशू किस नोयत का है और क्या चीज़ ऐसी फॉल्टी है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है और आपकी, वो मैं आपसे अभी शेयर करता हूँ। इस प्रिंटर को हम सबसे पहले खोलेंगे। साइड पे ये 2 पेज लगे होते हैं, ये 2 पेज खोल के अलावा निकालेंगे। ट्रे निकालने के बाद इसको ये बैक का हम निकाल लेंगे। निकला है उसमें, ये देखें ये फ्यूज़ यूनिट लगा हुआ है। इसके अंदर फ्यूज़ यूनिट के साइड पे ये गियर लगे हुए हैं। इन गियर में हम ये चेक करेंगे कौन सा गियर स्लिप हुआ है या ख़राब है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम कर रहा है, तो वो हम गियर पर सबसे पहले चेंज करेंगे। हम फ्यूज़ यूनिट सबसे पहले खोलेंगे। ये केबल लगी थी, इनको आप उतार लें आराम से। एक ये केबल लगी हुई है, दूसरी साइड पे ये केबल लगी हुई है, इसको भी उतार लें आप। ये फ्यूज़ यूनिट की लगी हुई केबल, इसको भी आप उतार लें। उसके बाद ये एक प्लास्टिक की पीछे कवर लगा होता है, इसको आप, ये लॉक है, लॉक से प्रेस करके इसको पीछे से स्लाइड करेंगे तो निकल आएगा। उसके बाद हम फ्यूज़ यूनिट को आराम से ये निकाल लेते हैं। फ्यूज़ यूनिट को ये हमने बाहर निकाल लिया। ये साइड पे हम गेयर देख रहे हैं, इसके गेयर चेक कर लेंगे कि कौन सा गेयर इसमें इशू कर रहा है। ये हम फ्यूज़ यूनिट के गेयर चेक करेंगे। फ्यूज़ यूनिट के गेयर तकरीबन ये ठीक लग रहे हैं, इसमें कोई इस तरह का इशू लग नहीं रहा कि इसके गेयर कुछ स्लिप हुए हैं। इसके बाद फ्यूज़ यूनिट को देखने के बाद हम इसका प्रिंटर को मैं टेढ़ा करता हूँ। ये देखें, ये अंदर 2 गेयर लगे हुए। एक ये गेयर लगा हुआ जो फ्यूज़ यूनिट को चलाता है, उसके साथ ये ऊपर ये एक छोटा सा लॉक लगा होगा, लॉक हम प्रेस करके ये निकाल लेंगे। ये लॉक है, इसको निकाल लिया। उसके बाद ये गिरारी, ये भी गेयर निकाल दिया हमने। इस गेयर को हमने चेक किया, ये गेयर भी ओके लग रहा है हमें। उसके बाद ये वाली गेयर निकालेंगे। इस गेयर को देखा, लेकिन इस गेयर में मुझे ये देखें, ये स्लिप हुए हैं कुछ, इसके डैमेज हुआ है एक साइड से, जैसे ये गेयर हमें चेंज करना पड़ेगा। तो इसके साथ का गेयर मैंने मंगवा के पहले से रखा हुआ है। ये नया गेयर है। ये गेयर जो है ना, ये मैं इस पर लगाऊंगा। ये गेयर उसी तरीके से मैं रख देता हूँ जिसमें ये रखी है। उसके बाद दूसरी वाली गिरारी इसके ऊपर रखूँगा, ये चीज़, और उसके बाद उसका जो लॉक है वो लॉक मैं इस पर लगा दूँगा। तो ये लगाने के बाद मैं प्रिंटर को सीधा करके रखता हूँ और इसका यूनिट को मैं अब लगाऊंगा। उसके बाद यूनिट के ये थोड़े से लॉक हैं, इनको मैं पीछे की तरफ प्रेस कर दूँगा। यूनिट को इसी तरीके से मैं आराम से इस पर रखूँगा। ये केबल ये ऊपर लगती है, ये मैं लगा दूँगा, और ये वाली केबल जो साइड से उतारी थी वो उधर लगा देता हूँ, और ये यूनिट की जो केबल है वो मैं यहाँ पे
दोबारा से लगा देता हूँ। उसके बाद मैं इसके पेच लगाता हूँ। जो फ्यूज़ यूनिट के हमने 4 पेच उतारे थे, ये पेच मैंने लगा दिया। अब ये दूसरी साइड वाला पेच लगाऊंगा। 4 पेच हमने लगा दिए। अब इसको हम लगा के ऑन करके चेक करेंगे। अब इसकी साउंड क्लोज हो चुकी है, अब नहीं आ रहा। अब हम फ्रंट पे भी चेक कर लेंगे। नेशनलाइज पे कंप्लीट हो जाए तो उसके बाद प्रिंट देंगे। रेडी पे आ गया, प्रेस करेंगे। इन्फॉर्मेशन में जाएंगे, इन्फॉर्मेशन में जाके कॉन्फ़िगरेशन पेज हम प्रिंट निकाल लेंगे। कॉन्फ़िगरेशन प्रिंट इसका बाकी बिल्कुल ठीक आया। ये साइड पे थोड़ा सा वाइट राइटिंग पे है, ये इसके टोनर का इशू है। टोनर इसका ख़त्म हो चुका है, तो टोनर इसका रिप्लेस करेंगे तो ये प्रिंटिंग बिल्कुल ओके हो जाएगी। तो व्यूअर्स, ये एक छोटा सा इशू था जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया, और आप लोग हमारी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर रहे हैं और हमें सपोर्ट कर रहे हैं, जिसकी वजह से हमें और मोटिवेशन मिल रही है, ताकि हम आपके साथ और छोटे छोटे जो भी इशू आ रहे हैं वो आपके साथ हम शेयर करते जा रहे हैं साथ साथ। और इसी लिहाज से आप हमारी वीडियो पसंद करते रहें, लाइक करते रहें और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करें, ताकि हमारे सब्सक्राइबर जो हैं वो बढ़ते जाएँ और हम इस तरह के काम आपके साथ शेयर करते रहें। ओके व्यूअर्स, खुदा हाफिज़।